हाय एवरीवन। क्या आप रिसेंटली अभी कोविड से रिकवर हुए हैं और आपके बाकी सिम्टम्स तो ठीक हो गए, लेकिन एक प्रॉब्लम रह गई है, वो है ड्राई खांसी की। तो काफ़ी बार हमारे पास कोविड रिकवर्ड पेशेंट्स आते हैं जिनका फीवर ठीक हो गया, दे आर फीलिंग वेल, सोर थ्रोट नहीं है और 14 डेज हो गए स्टार्ट हुए हुए ट्रीटमेंट, लेकिन फिर भी एक ड्राई खांसी रह जाती है। इसको बोलते हैं पोस्ट वायरल कफ, जो जनरली वायरल अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन के बाद रह जाती है। ये थोड़ा सा साइनोसाइटिस, थोड़ा सा इन्फ्लेमेशन, थोड़ी सी एलर्जिक कंपोनेंट की वजह से होती है, जो इन्फेक्शन के बाद इन्फ्लेमेशन हमारी बॉडी में रह जाती है। तो अगर आपको भी एक ड्राई खांसी कोविड के बाद रह रही है, तो आप प्लीज़ मिलिए अपने पल्मोनोलॉजिस्ट से। ऐसी सिचुएशन में कंटिन्यूस एंटीबायोटिक्स का कोई खास रोल नहीं होता है। थोड़ा सा नेबुलाइजर, थोड़ी सी मेडिकेशन एंड ये खांसी ठीक हो जाती है। तो अगर आपको ड्राई खांसी हो रही है कोविड के बाद, तो मीट योर पल्मोनोलॉजिस्ट एंड स्टे सेफ।